अच्छा रहे। कहाँ पे है, कहाँ है आप? और वेलकम टू माय न्यू चैनल दोस्तों। और हम आ चुके हैं महाबलीपुरम, जो कि चेन्नई में है। बहुत ही अच्छी जगह है घूमने के लिए। यहाँ बीच है, कैसा लग नज़दीक रहा है। है? यहाँ बहुत अच्छा जगह है। एक बार आप लोग आइए, घूमिए, देखिए कितना अच्छा जगह है। फिर मैं तो इधर दिखाऊँ, तो टेम्पल वेम्पल दिखाओ। ये देखिए बीच है, इधर बगल में टेम्पल है, बीच है। ये देखिए कितना मज़ा है, इधर इंजॉयमेंट है पूरा। कैसा लग रहा है? दोस्तों बहुत ही अच्छा जगह है। आप लोग भी एक बार आने का देखिए, एक बार आकर घूमिए। फिर बोलेंगे हम वेलकम टू माय न्यू चैनल, बोलेंगे।